में बात करेंगे जो खांसी वाले सिरप होते हैं। सूखी खांसी के लिए कौन सा सिरप होता है, बलगम वाली खांसी के लिए कौन सा फार्मूला होता है। तो इस वीडियो में यही आपको बताते हैं, जिसमें डीएक्स लगा होता है। आप ज़रा ध्यान से देखेंगे तो डीएक्स वाले जितने भी कफ सिरप होते हैं वो सब सूखी खांसी के लिए होते हैं, जिसमें कि डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन, हाइड्रोब्रोमाइड होता है, क्लोरोफेनेमाइन होता है। तो ये जितने डीएक्स वाले होते हैं ये सब सूखी खांसी के लिए होते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं रैक्सोडिल है और ये कोडिन डीएक्स है। इसके अलावा बात करें कि जो बलगम वाली खांसी के लिए होता है तो उसमें क्या फार्मूला होता है। जैसे कि आप ये देख रहे हैं रैक्सकॉफ टी देख रहे हैं, इसमें टर्बुटालिन सल्फेट, गुआफेंसिन, एम्ब्रोक्सोल होता है। इसके अलावा ये जो ग्लाइकोडिन एक्सपेरेंट होता है इसमें भी ये टर्बुटालिन, तो जिसमें टर्बुटालिन के साथ होता है, ये सब गीली खांसी के लिए होते हैं।